الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على النبي وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد عن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال كنت ردف النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا معاذ قلت لبيك يا رسول الله وسعديك ثم سار ساعة فقال يا معاذ قلت لبيك يا رسول الله وسعديك ثم سار ساعة فقال يا معاذ قلت لبيك يا رسول الله وسعديك قال أتدري ما حق الله على العباد قلت الله ورسوله أعلم قال أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا ثم قال يا معاذ قلت لبيك يا رسول الله وسعديك قال أتدري ما حق العباد على الله إذا فعلوا ذلك قال ألا يعذبهم أو كما قال عليه الصلاة والسلام حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ فرماتے ہیں میں ایک دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے سواری پر بیٹھا ہوا تھا تو آپ نے ارشاد فرمایا اے معاذ بن جبل میں نے کہا جی حاضر ہیں آپ کی پکار پر لبیک کہتے ہیں ارشاد فرمائیے پھر آپ نے کچھ نہیں کہا تھوڑی دیر چلے پھر کہا اے معاذ میں نے کہا وہ لبیک حاضر ہیں پھر تیسری بار پھر آواز دی پھر پوچھا کہ تم جانتے ہو کہ اللہ تعالیٰ کا بندوں پر کیا حق ہے تو میں نے عرض کیا کہ اللہ اور اس کا رسول زیادہ بہتر جانتا ہے ارشاد فرمائیے تو فرمایا کہ اللہ کا بندوں پر یہ حق ہے کہ وہ صرف اور صرف اس کی عبادت کریں اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہریں بندگی میں عبادت میں اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کریں پھر آپ نے پوچھا اے معاذ کیا تم جانتے ہو کہ بندوں کا اللہ پر کیا حق ہے جب بندے اللہ تعالیٰ کا حق ادا کریں میں نے کہا اللہ و رسول ہو اعلم اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتے ہیں فرمایا کہ پھر بندوں کا یہ حق ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو عذاب نہ دے جو شرک نہیں کرے صرف اللہ کی عبادت کرے شرک سے بچے تو پھر اللہ تعالیٰ نے یہ اپنے اوپر واجب فرما لیا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو عذاب نہیں دے گا ان کو جہنم میں اللہ تبارک و تعالیٰ سزا نہیں دے گا کس مؤثر انداز میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں دین سکھایا توحید کی تعلیم دی یہ وقتاً فوقتاً آپ ایسے صحابہ کو تعلیم دیتے تھے اور بار بار پکارنے سے مطلب یہ متوجہ کرنا تو توحید ایسے راسخ فرما دیتے تھے آپ کہ پھر صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین توحید پر قائم ہو جاتے تھے اور اس کو دانتوں سے پکڑ لیتے تھے اور وہ شرک کرنے کا اپنی زندگی میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتے تھے تو شرک سب سے بڑا گناہ قرار دیا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا سب سے عظیم حق ہے توحید کو اختیار کرنا تو ہمیں
सबसे पहले अपना जायज़ा लेना है और अपने घर वालों का और अपने बच्चों का और उनको तौहीदी की तालीम देना है। बार बार उनको ये बताना है कि सब अल्लाह तबारक व तआला ही से होता है, अल्लाह तबारक व तआला ही के सामने हमें झुकना चाहिए, अल्लाह ही से मांगना चाहिए, अल्लाह ही के सामने सजदा करना चाहिए और जो नफ़ा नुकसान है वो सब अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से है। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, अल्लाह सिर्फ हम तेरी इबादत करते हैं और सिर्फ तुझी से मदद मांगते हैं। ये तौहीद सिखाई जाती है हर रकात में। ये क्यों पढ़ा जाता है, इसकी अहमियत है इतनी है कि इसके मज़ामीन में अल्लाह की हम्द व सना है, अल्लाह की तौहीद का बयान है, शिर्क से बेजारी का इजहार है। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, ये हमारे बच्चों को भी मालूम होना चाहिए। हमारे हमारी तौहीद भी आज मुतासिर है, हम में से बाद भाई हैं वो मालूम नहीं क्या क्या अकीदा रखते हैं कि जैसे वो लोग अपने देवी देवताओं के बारे में समझते हैं कि फलां माल की देवी है, फलां वो इल्म की देवी है। ऐसे हमारे भाई भी बहुत सारे वो दूसरों से अपनी ज़रूरतें वाबस्ता कर लेते हैं या तवक्को कर लेते हैं कि इनके ज़रिए से भी होता है, तो किसी से कुछ नहीं होता। ये बिल्कुल दिल की गहराई में रचा हुआ होना चाहिए, बसा हुआ होना चाहिए कि कुछ भी हो जाए हमें जान से मार दिया जाए लेकिन हम शिर्क नहीं कर सकते। पहले के बुज़ुर्गों ने तौहीद के लिए कुर्बानी दी है। एक वाकया सुनिए आप कि कैसी कैसी कुर्बानियाँ दी हैं। हज़रत सुहैब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, तौहीद के लिए और अल्लाह की इबादत के लिए, ईमान और दीन के लिए उनको कैसे सताया जाता था, लेकिन वो पुख्ता और कारबंद रहते थे। फरमाते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक वाक़या सुनाया कि एक कौम में एक शख्स था, वो ईसाई पादरी था, राहिब पोप आलिम था, वो सही दीन पर कायम था। उस वक्त हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बैसत नहीं हुई थी, तो वो ईसाई दीन वो जो तीन खुदा नहीं मानते हों वो वाला वो सही था। उनमें ईसाइयों में कुछ लोग तो वो शिर्क करने लगे थे और तीन खुदा मांगने लगे थे, हज़रत ईसा को अल्लाह का बेटा कहने लगे थे, वो शिर्क में मुब्तला हो गए हज़रत ईसा के पास ईसाई। हर कौम का ये अलम यह रहा है, नबियों की तालीम को उन्होंने झुटला दिया और शिर्क में मुब्तला हो गए। हज़रत ईसा ने कहा मुझे अल्लाह ने बग़ैर बाप के पैदा किया लेकिन मैं खुदा नहीं हूँ। उन्होंने कहा खुदा के बेटे हैं। किसी ने कहा तीन खुदा हैं, लेकिन कुछ लोग तो सही दीन पर कायम थे, वो शिर्क नहीं करते। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तो ऐसे ही एक राहिब था, एक आलिम, वो सही दीन पर कायम था। तो उसने वो अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करता था, अल्लाह की बंदगी करता था और उसी ज़माने में एक जादूगर था, वो बहुत ही माहिर जादूगर। ये रिवायत सही मुस्लिम शरीफ में है और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह वाक़या सुनाया। तो जादूगर की उम्र ज़्यादा हुई, बूढ़ा हो गया वो, तो उसने कहा बादशाह से कि आप हमें कोई बच्चा दे दो समझदार, जो ज़हीन समझदार जल्दी कैच करने वाला हो इल्म को, मैं उसको जादू सिखा दूंगा, मैं मर जाऊंगा तो फिर ये इल्म चला जाएगा जादू का। तो एक बच्चा दे दिया, माहिर और ज़हीन, बहुत ज़्यादा टैलेंट वाला जीनियस, वो तो बच्चा दे दिया उसको। वो जाता था, उसको इसी पर मुकर्रर किया, घर वालों के ज़रिए से तय कर लिया गया कि तुम्हें ये सीखना है। तो वो
जब जादू सीखने जाता था रास्ते में वो राहिब जो आलिम था सही दीन पर कायम था, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की सही तालीम पर अमल करता था, शिर्क नहीं करता था, वो उसके पास से गुज़रता तो वो उससे उसका दिल लग गया, उन्स हो गया उसका। आओ बेटा, ज़ाहिर है बड़े बाखलाक होते हैं आलिम दीन, तो उन्होंने उसको दीन की तालीम देना शुरू कर दिया। उसको ज़ाहिर है ज़हीन था, अल्लाह ने समझ दी थी, वो उसके कबूल कर लिया उसके दिल ने कि ये सही आदमी लगता है। तो वो वहाँ बैठ जाता था, जब भी जाता था खूब बातें होती थी, दीन सीखता था। अब उधर जादूगर में लेट हो जाता था जादूगर के पास जाने में, तो वो उसको कहता था वक्त पर नहीं आते हो, सज़ा देता था, ये करो वो करो, जो भी उस्ताद सज़ा देता है। इधर घर जाता तो फिर वापस बैठ जाता, घर वाले पूछते कहाँ था, वो बताता नहीं था। तो उसने शिकायत की कि उससे आलिम से कि साहब ये परेशानी, आपके पास बैठता हूँ मैं तो इधर घर वाले मुझे सताते हैं, इधर जादूगर सताता है। तो कहने लगे कि तौरिया कर लो तुम। कहना कि मैं अपने साथी के पास रह गया था, कह देना कि उन्होंने रोक लिया था मुझे, मेरे घर वालों ने रोक लिया था, तो मुराद मेरी ले लेना। तो बेचारा ऐसी बहाना बनाने लगता था, वो जाता कहता कि घर वालों ने रोक लिया था, इधर जाता तो कहता कि मेरे आपा ने रोक लिया था। तो फिर वो दीन सीख गया, वो भी आलिम बन गया, बड़ा माहिर। उसके जादू तो नहीं सीखा, उसने कहा ये सही दीन, दीन सीख गया। एक मरतबा क्या हुआ है, रास्ता रोक लिया एक बहुत बड़े जानवर, दब्बतुन अज़ीमतुन, कोई बड़ा जानवर, मूजी जानवर, जैसे कोई अज़्दा है, कोई शेर है, ऐसा नाम नहीं आया उस हदीस में। तो उसने रास्ता रोक रखा, सब लोग परेशान हैं कि अरे वहाँ तो वो जानवर है कैसे जाए। तो उसने कहा कि आज देखता हूँ मैं, आज का इम्तिहान हो जाएगा कि जादूगर सही है कि ये आलिम सही है। तो उसने कहा अल्लाह ताला से दुआ की, ए अल्लाह ये आलिम मुझे सिखाता है, आपकी तौहीद की तालीम देता है, तो अगर ये बात सही है और आप वहदहू ला शरीक हैं, इसका दीन सही है, तो आपसे दुआ करता हूँ मैं कि आप ये जानवर हटा दीजिए। तो उसने दुआ की तो अल्लाह ताला ने वो हटा दिया, उसके दिल में ईमान था, यकीन था, वो हटा गया। सब लोग गुजर गए आराम से, लोगों ने भी देखा। बात पहुंची तक, राहिब तक भी बात पहुंची, तो उसने कहा कि तुमको बहुत अल्लाह ने नवाज दिया, करामात जाहिर होने लगी है तुम्हारी, अब देखो आजमाइश होगी तुम्हारी, तुम सही मोमिन हो, आजमाइश होगी, तुम मेरा पता ना बताना, आजमाइश होगी। तो लोगों ने सुना कि ये तो पहुँची हुई हस्ती है, सब जगह खबर पहुंच गई कि इसके कहने से और इसके दुआ करने से तो हमारा मसला हल हो गया। एक नाबीना था, वो बादशाह के हम नशीन था, बादशाह के करीब था, दोस्त था वो, बादशाह उसके साथ बातचीत करता था। उसको मालूम हुआ वो बच्चा, फिर अल्लाह ताला की इजाज़त से, अल्लाह के हुक्म से वो शिफा अल्लाह ने उसके हाथ में रख ली थी, मरीज़ों को शिफा दे देता, अच्छे अच्छे बीमार आते शिफा पा जाते, उसकी बात पहुंच गई। तो वो आया तो कहने लगा कि तुम तो शिफा बख्शते हो और मेरी भी आँख लौटा दो। उसने कहा मैं शिफा नहीं देता हूँ, अल्लाह शिफा देता है, वो तो सही दीन सीख गया हो, तो वो भी आलिम बन गया, तुम ईमान ले आओ अल्लाह पर, मैं दुआ करूँगा। तो उसने कहा हाँ ले आते हैं अल्लाह पर ईमान। उन्होंने दुआ कर दी, ए अल्लाह ताला आप ही हैं सब कुछ देने वाले, शिफा देने वाले, बीमारी देने वाले, तो आप इसकी बिना ही लौटा दीजिए। तो अल्लाह ताला ने इसकी बिना ही लौटा दी, अल्लाह से दुआ की, उस बच्चे ने वो पहुंची हुई हस्ती हो गया, वो बादशाह के पास गए, अरे तुम्हारी आंखें आ गई, तो तुम्हारी आंखें किसने लौटा दी, तो कहा मेरे रब ने लौटाई। तो बादशाह कहने लगा अरे मैं हूँ रब,
मेरे अलावा कौन रब है, वो अपने आप को भी खुदा कहता था। नहीं नहीं तुम रब नहीं हो, मैं तो मोमिन हो गया हूँ उसके कहने से। उस बच्चे ही ने मुझे बात बताई कि अल्लाह ही लौटाता है, अल्लाह ही ने लौटाई है, मेरे रब ने लौटाई है, मैं उस पर ईमान रखता हूँ। तो उस सताने लगा उसको सताने लगा। फिर उसने कह दिया कि मेरी उससे मुलाकात हुई थी, उसकी वजह से मैं ईमान लाया हूँ, बता दिया पता उस बच्चे का। तो उस बच्चे को बुलाया, अरे तुम तो जादू सीख गए हो, तुम्हारी तो यहाँ तक पहुँच गई है। इसने कहा कुछ नहीं है, जादू वादू नहीं, अल्लाह ताला पर ईमान है, अल्लाह ही लौटाता है, अल्लाह से दुआ करते हैं हम। उसको भी सताने लगा, वो कहने लगा बताओ तुम्हें ये सब कौन सिखाता है, ये सब तौहीद कौन सिखाता है, तुम हमारे दीन से फिर रहा हो। तो उसने उसका पता बता दिया, मेरे उस्ताद वो है आलिम, जो ईसाई आलिम थे। तो उसको बुलाया और फिर उसने आरे से चीर दिया कि फिर जाओ तुम अपने दीन से। कहा नहीं फिरेंगे, कुछ भी कर लो। उसको आरे से चीर दिया, उसके दो टुकड़े हो गए। फिर उसको बुलाया जो नाबीना था और बीना ही लौटा दी उसकी अल्लाह ताला ने। तब दीन से फिर रहा हो कि नहीं, कि नहीं फिर रहे, उसको भी आधे से चीर दिए। फिर उस बच्चे को बुलाया कि दीन से फिर रहा हो कि नहीं फिर रहे, कि तुम्हें बहुत सख्त सजा देंगे, ऐसे नहीं जल्दी से नहीं करेंगे, तुमको बहुत खतरनाक तरीके से मारेंगे, सब लोग देखेंगे, कि कुछ भी कर लो नहीं फिरेंगे दीन से। तो कहा इसको ले जाओ पहाड़ पर चढ़ा देना, वहीं से शुरू कर देना, बहुत बड़े पहाड़ ले गए लोग। पहाड़ पर ले गए, छोड़ने लगे, उसने दुआ की अल्लाह ताला मुझे काफ़ी हो जा। वो लोग लुढ़क गए, वो बचता हुआ अल्लाह ताला ने लौटा दिया। अरे तुम मरे नहीं, अल्लाह ताला ने बचाया। फिर कहने लगे चलो जाओ इसको दरिया में ले जाओ, कश्ती में वहीं से फेंक दो। वो लोग कश्ती में ले गए, बीच दरिया में फेंकने लगे, वो कश्ती डूब गई, वो बच अल्लाह ने उसको बचा दिया। बीच दरिया में गए तो कश्ती डूब गई, अल्लाह ने उसको बचा दिया, हदीस में वाकई आ गया। कहने लगे फिर बच के आ गए कि अल्लाह ने बचा दिया, नहीं मार सकते हम। क्या एक बात बताऊँ, बताओ कि मुझे मारना है तो मैदान में जमा करना सबको, सारी पब्लिक को, तुम्हारी रईयत को ऐलान आम करना, और यूँ कहना अल्लाह के नाम से जो इस गुलाम का, इस बच्चे का रब है, और तीर मारना ये कह करके, बिस्मिल्लाह रब्बी हाज़ल गुलाम कह करके। उसका तो दावत का मकसद था कि सब लोग जान जाए कि कौन करता है, अल्लाह करता है। तो उसने सबको जमा किया, सामने खड़ा किया और वैसे ही कहा कि मारना है इसको, उसी के कहने से कहा वैसे ही, और सबको मालूम हो गया अल्लाह की दावत देता है ये बच्चा, इसीलिए ये सब कुछ हो रहा है। तो तीर चलाया, बिस्मिल्लाह रब्ब हाज़ल गुलाम, अल्लाह के नाम से जो इस बच्चे का रब है, वो तीर उसके कान में लगा, मर गया। लोग समझ गए कि अल्लाह ही के करने से होता है सब कुछ, किसी के करने से कुछ नहीं होता। तो सब लोग मोमिन हो, सब लोग मुसलमान हो गए। पर बादशाह को पता चल गया था कि मान तो वो बच्चे ने ये काम किया था, वो मरते मरते उसने दीन फैला दिया और वो तो सब लोग मुसलमान हो गए। कहने लगे सबको आग जलाओ, भड़काओ आग, बहुत बड़ा अलाव जलाया गया कि जो भी दीन से नहीं फिरे उसमें डाल दो। तो सबको डाल दिया जितने मुसलमान थे, जितने मुसलमान थे उसमें अलाव में जला दिया गया उनको, लेकिन दीन से नहीं फिरे। एक माँ थी, एक औरत, उसके हाथ में बच्चा था, तो वो बेचारी वो हिचकिचा रही थी कि मैं क्या फिर जाऊँ दीन से या आग में गिर जाऊँ। तो वो बच्चा बोला उसके गोद का, अरे अम्मा, अल्लाह ने उस बच्चे को गोयाई दी, गोद में बहुत कम बच्चे बोले हैं, एक ये भी बच्चा था। उसने कहा अम्मा इस बीरी थोड़ी देर का सब्र है, इन्ना कि अलल हक, तुम हक पर हो, दीन से ना फिरो, कूद जाते हो। वो भी कूद गई बच्चे, अल्लाह ताला ने बच्चे को गोयाई उसमें गिर गई। तो ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाकया सुनाया कि देखो दीन के खातिर ऐसी कुर्बानी दी हमारे बुजुर्गों ने, पुरानी कौम के जो सही दीन पर कायम रहने वाले थे। आज भी तौहीद की वजह से तो सताया जाता है मुसलमानों को,
लेकिन हमारा नाम इस्लाम से जुड़ा हुआ है इसलिए सताया जाता है और इसलिए हम मुजरिम हैं। लेकिन अगर उस तौहीद में भी हम पुख्ता ना हों तो फिर तो बदनाम भी हुए और हकीकत से भी आगे हुए। तो इसलिए तौहीद पर कायम रहना ये एक मुसलमान का सबसे बड़ा शेवा है। कोई कुछ भी कर ले कि तौहीद को नहीं छोड़ सकते। तौहीद तो ये है कि खुदा हशर में कह दे ये बंदा दो आलम से खफा मेरे लिए, अल्लाह ताला कहेगा शाबाश ही देगा, शाबाश शाबाश तुम तौहीद को लेकर आए हो, ये बंदा दो आलम से खफा मेरे लिए है, सब लोगों से लड़ाई बोली मेरे लिए, कि कुछ भी कर लो तुम हम अल्लाह ताला को नहीं छोड़ सकते, अल्लाह ही सब कुछ करने वाला नफा सान करने वाला है। तो बंदे को तौहीद की जो भी सज़ा दे, तुम कुछ भी कर लो, वो हमने जो कबूल कर लिया ईमान हम उसको छोड़ नहीं सकते, तो फिर मज़ा आ जाए। ज़ाक़ा ईमान फरमाया हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, उसने ईमान का मज़ा चख लिया, मन रज़िया बिल्लाहि रब्बन, जिसने अल्लाह को रब मानकर उससे राज़ी हो गया, सीना उसका खुल गया, शरे सदर हो गया, वह मोहम्मद रसूला और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का रसूल मान लिया, और बिल इस्लाम दीना और इस्लाम को अल्लाह की इताअत को अपना दीन तस्लीम कर लिया शरह सदर के साथ, उसने ईमान का मज़ा चख लिया। अल्लाह ताला हमें भी ईमान पर कायम रहने की तौफीक अता फरमाए। صلى الله وسلم على النبي وعلى آله وصحبه